हाय गाइस, तो हम गए थे सुंदरबन काफी कुछ दिन पहले, पर मैं व्लॉग बनाना भूल ही गई थी। चलो आज सुंदरबन का एक छोटा मोटा व्लॉग शेयर करते हैं। हम पहले गए थे गौतखाली नाम के एक जगह पे, वहां से हम बोट पे चढ़े। ये रहा हमारा बोट। बोट से बाहर का नज़ारा बहुत ही खूबसूरत लग रहा था। फिर बोट में ही हम लोगों को लंच दिया गया। इतना सुंदर बाहर का नज़ारा और उसके साथ टेस्टी लंच, और क्या चाहिए। फिर शाम को पहुंचा होटल में। शाम को चिकन पकौड़े और कॉफ़ी थे, और ठंड के वेदर में चिकन पकौड़े और कॉफ़ी तो हर किसी को पसंद है। फिर खाते खाते हम लोग वहाँ का ट्राइबल डांस भी एंजॉय किया। अगले दिन सुबह उठे और बाहर का नज़ारा देखो गाइस, पूरा फॉगी वेदर था। फिर हम लोग होटल से चेकआउट कर लिया। फिर से हम लोग बोट पर चढ़े और बोट में ही ब्रेकफास्ट दिया गया। फिर वहाँ का कुछ साइट सीइंग भी था, वो सब करके हम लोग गौतखाली में रिटर्न किया। वहाँ से बस करके लौट आए। आई होप यू गाइज लाइक दिस सुंदरबन व्लॉग।